A very good morning and welcome back. So in order to finish our unit 3, we still have to complete a few topics. One is to understand the effect of nuclear mass on spectral lines. And another, which is going to be the last topic, is Frank Hertz experiment through their invention. So in this module, I will first like to cover the effect of nuclear mass on the spectral lines. So actually, when we were considering the two-body type of problem and we take in account that we can actually compensate the Coulombic force through centrifugal forces or centripetal forces. So we had a nucleus at the center and an electron at a distance, right? And this electron was orbiting around this nucleus in some fixed orbit. Fine. We are considering that this particular mass is not moving. However, this is not the correct interpretation of a mechanical system like this. For example, let's say our nucleus was having mass m1 and the electron was having mass m2, then instead of considering m1 to be fixed and m2 only to be moving is not correct, and we should take in account what is called as center of mass. Okay, so a point somewhere over here, is point ke ird gird ye dono hi cheeze will revolve or will be in motion, center of mass. Halaki nucleus ke case mein होता यह है कि जो सेंटर ऑफ मास होता है, या जो एटॉमिक हाइड्रोजन एटम के केस में जो सेंटर ऑफ मास है, वो प्रोटॉन के मास इतना ज्यादा होने की वजह से इट लाइज वेरी क्लोज टू द न्यूक्लियस इटसेल्फ. इसलिए हमें ज्यादा चेंजेस नहीं दिखते हैं, अदरवाइज देयर शुड बी अ करेक्शन बिकॉज ऑफ द न्यूक्लियर मासेस. फाइन. सो नाउ बोथ ऑफ द थिंग्स विल चेंज, द एनर्जी एज वेल एज द रेडियस. Both of these things will change because we now have to consider the center of mass and the reduced mass. So we consider that of such a body, you should not be taking just the mass, but you should be considering the reduced mass. Yani keval electron m2 mass ka nahi move karega, ek reduced mass ka system will rotate or revolve around the center of mass. So sabse pehle to ye likh lijiye ki reduced mass jo hai, उसकी इक्वेशन होती है प्रोडक्ट ऑफ मासेस. यानी इफ वी हैव अ टू बॉडी सिस्टम, देन m1 इनटू m2 डिवाइडेड बाय सम ऑफ मासेस, यानी m1 प्लस m2, m1 इनटू m2 डिवाइडेड बाय m1 प्लस m2. ठीक है. सो इन द केस ऑफ हाइड्रोजन एटम, इफ वी कंसीडर, देन व्हाट विल हैपन इज, in order to find out the reduced mass, you will first have to use m1, let's say, which is going to be the mass of proton, into mass of electron divided by mass of proton plus mass of electron. And when you will do that, what you will get will be something like this. So on doing all the calculations, as I told you, you shall get the value to be, and we will denote it by, let's say, some m prime or our reduced mass. Then the value, agar aap yahan put kar dein, so it will be m dash will be equals to 0.99945 times the mass of electron. Okay, so you can calculate it using calculator or aap use verify kar sakte hain. तो जो भी आपकी ये वैल्यू आए m डैश, उसे आप मास ऑफ इलेक्ट्रॉन से डिवाइड दे दीजिएगा, तो आपको पता चलेगा कि थोड़ी सी कम वैल्यू आ रही है, 1 नहीं आ रहा है. इट इज नॉट इक्वल टू द मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, रादर इट इज लेस देन
although in some fractions, but it is anyways less than the mass of electron. ठीक है, तो accordingly, if you see that this particular thing is our value for mass, so जो value energy की होती है in nth shell is given by minus of n minus of mass e की power 4 upon 8 epsilon naught square h square और 1 upon n square और आता है इसमें. ठीक है, ये प्रैक्टिस करेंगे तो यू विल गेट टू नो अबाउट द फॉर्मूला आल्सो. बट नाउ यू सी दैट आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन दिस. थोड़ा सा करेक्शन करना पड़ रहा है क्योंकि हमने थ्योरी मैकेनिक्स की अलग तरीके से लगाई थी. सो इंस्टेड ऑफ यूजिंग ई एन आई विल हैव टू अकाउंट फॉर ई एन डैश इन विच ये जो मास होगा इट विल बी एम डैश e की पावर 4 8 एप्सिलॉन नॉट स्क्वायर एच स्क्वायर अपॉन 1 अपॉन एन स्क्वायर. फाइन, where you know that m dash is equals to nothing but 0.999945 times mass of electron. Okay, so अगर आप इसमें देखेंगे कि ऐसा करने से what would be the change in the energy, क्योंकि negative sign है ना, कम होने का मतलब है कि ज़्यादा खर्च करनी पड़ेगी आपको energy. So there will be nearly 0.055% का change होगा EN में. Okay, so you can be asked in exam that prove that on considering the effect of nuclear mass, there is 0.055% change in the energy of electron in hydrogen atom. ठीक है, कम negative हो जाएगी. Okay. Similarly, you would see that if you will use this equation, this also can be applied on the nucleuses and the effect will be much more rigorous. ज़्यादा देखने को मिलेगा जब हमारे पास nucleus heavy हो जाएगा. जैसे deuterium है, deuterium में एक neutron है साथ में एक proton भी है, तो mass ज़्यादा हो गया और उस वजह से now you would see that there would be much more difference as compared to the one which we were thinking ki aisa aana chahiye. Okay, so it was in 1932 by an American chemist, we call him as Harold Urey. He discovered that deuterium atom ke jo energy levels hain wo as expected by Niels Bohr match nahi kar rahe. Then it was thought ki ho sakta hai humne mechanics ki jo galti ki hai us wajah se. इसी तरीके से एक एग्जांपल आपके सिलेबस में या आपकी किताब में है, यू कैन इंक्लूड दैट एज वेल. सो फॉर एग्जांपल, इफ यू कंसीडर अ पॉजिट्रोनियम एटम, सो वी डोंट हैव अ रिडबर्ग एटम जो कि आपको पहले बताया था. अब एक अलग तरीके का एटम है, वी कॉल इट एज पॉजिट्रोनियम एटम. ओके, so in positronium atom what you have is you have a positron instead of a proton at nucleus, maan liya hypothetical hai, or you have electron with a negative charge and because the masses are same, now the effect of that correction on center of mass will be much more rigorous. Aur dekhenge aap ki it would center of mass would lie somewhere in the center and you would see that these both will be circling around the center like this. In fact, not like this, it would be centering around, this would be centering around its center like this, and this would be centering or circling around its center like this. So, for such a case, if somebody is asking you to find out the energy, then you will have to use the correct formula for mass. So, what would be the reduced mass? Ab kyunki yahan hum m aur m यूज करेंगे, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इनटू मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, क्योंकि केवल चार्ज बदला है, डिवाइडेड बाय मास ऑफ इलेक्ट्रॉन प्लस मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, इट वुड बिकम m e स्क्वायर अपॉन 2 m e. तो एक स्क्वायर से कट गया, तो यू आर जस्ट लेफ्ट विद मास ऑफ इलेक्ट्रॉन अपॉन 2. सो द रिड्यूस्ड मास इज जस्ट हाफ ऑफ व्हाट वी वर एक्सपेक्टिंग इट टू बी. ओके, तो इसलिए जब हम एनर्जी देखेंगे व्हिच वाज अर्लियर व्हाट en इज इक्वल्स टू m e की पावर 4 अपॉन 8 epsilon naught square h square upon n square,
अब ये चेंज हो जाएगी, अगर आप इसे प्राइम से चेंज करेंगे तो मास भी प्राइम हो जाएगा, और मास प्राइम होने का मतलब है कि जो एक्चुअल एनर्जी ईएन थी उसका हाफ हो जाएगा। सो काफी ज्यादा शिफ्ट देखने को मिलेगा फिर हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, या अगर आप एक पॉजिट्रोनियम जैसा एटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे। फाइन, एंड एज अ होमवर्क यू कैन डू एग्जाम्पल नंबर 4.7 फ्रॉम योर बुक, विच इंक्लूड्स अ म्यूऑन विच इज नियरली 207 टाइम्स द मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, एंड चार्ज कैन बी पॉजिटिव एज वेल एज नेगेटिव एंड इक्वल टू द चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, इट कैन हैव अ पॉजिटिव इक्विवेलेंट चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, कैन हैव नेगेटिव इक्विवेलेंट चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन। सो लेट्स से वी हैव म्यूऑन नेगेटिव, और अगर ये एक हाइड्रोजन जैसे न्यूक्लियस ने ट्रैप कर लिया, इफ सच अ टाइप ऑफ अ सिस्टम यू हैव, देन व्हाट वुड बी द चेंजेस इन द एनर्जी लेवल्स। तो यहाँ पे देयर विल बी अ कॉन्सेप्ट, आप देखें इसे कि यू हैव अ प्रोटॉन एंड अ प्रोटॉन हैज कैप्चर्ड, सो यू हैव अ प्रोटॉन हेयर एंड दिस प्रोटॉन हैज कैप्चर्ड अ म्यूऑन, सो दिस इज अ म्यूऑन, दिस इज नॉट एन इलेक्ट्रॉन। नाउ इसका मास आप जानते हैं, मास ऑफ प्रोटॉन, व्हाट इज द मास हियर, द मास ओवर हियर इज मास ऑफ म्यूऑन व्हिच इज नियरली 207 टाइम्स द मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, तो सबसे पहले अगर आप मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के टर्म्स में रिड्यूस मास निकालें, ओके, सो दिस इज बेस्ड ऑन एग्जांपल 4.7, ऑल्दो आई एक्सपेक्ट दैट इसकी कैलकुलेशंस वगैरह आप रिवाइज भी करें। सो रिड्यूस मास विल बी व्हाट, वी हैव 207 टाइम्स द मास ऑफ इलेक्ट्रॉन प्लस मास ऑफ प्रोटॉन को करीब करीब 1836, या आप 2000 मानते हैं वैसे, आप 1836 टाइम्स द मास ऑफ इलेक्ट्रॉन मान लीजिए, डिवाइडेड बाय, अच्छा यहाँ तो प्लस नहीं मल्टीप्लाई आएगा, डिवाइडेड बाय 207 टाइम्स मास ऑफ इलेक्ट्रॉन प्लस 1836 टाइम्स मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। इफ यू डू दैट, कुछ कैलकुलेशंस करें, आप डिवाइड मल्टीप्लाई कर देंगे तो यू विल गेट नियरली 186 टाइम्स मास ऑफ इलेक्ट्रॉन बचेगा। ठीक है, क्या है ये आपका रिड्यूस मास एम डैश, और अगर आपको रेडियस की इक्वेशन याद हो कि व्हाट इज द इक्वेशन फॉर फर्स्ट ऑर्बिटल रेडियस, इट इज गिवन बाय एच स्क्वायर एप्सिलॉन नॉट अपॉन पाई एम ई इंटू ई स्क्वायर, ये तब थी जब आपके पास इलेक्ट्रॉन टाइप का सिस्टम था। नाउ यू नो दैट द सिस्टम इज नॉट एन इलेक्ट्रॉन प्रोटोन टाइप, द सिस्टम इज म्यूऑन प्रोटोन टाइप, तो इस मास को हटाना होगा और इसकी जगह क्या लाना होगा, इस मास को हटाकर इसकी जगह रिड्यूस मास एम डैश लाना होगा। तो इसको करने का एक बहुत आसान तरीका होता है कि वॉट एवर योर रेडियस अर्लियर वॉज, आप जानते हैं कि अगर हमारे पास हाइड्रोजन टाइप का एटम था तो ये जो रेडियस है इसकी वैल्यू होती है 5.3 × 10⁻¹¹ ठीक है, लेकिन अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं, आप अपने नए वाले मास सिस्टम के लिए रेडियस निकालना चाहते हैं, देन इट वुड बी व्हाट, आप क्या कीजिए, इस टर्म से 5.3 × 10⁻¹¹ से मास ऑफ इलेक्ट्रॉन का मल्टीप्लाई कर दीजिए और डिवाइड कर दीजिए एम डैश से, तो कुल मिला के आपने क्या किया, इसमें एम ई अपॉन एम डैश से मल्टीप्लाई कर दिया, एम ई अपॉन एम डैश का मल्टीप्लाई, तो यू विल गेट द आंसर। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन आपको पता है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन डिवाइड बाई 186 टाइम्स मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है एम डैश। सो इफ यू विल सी दैट देयर वुड बी, आप देखें ये मास अब ज्यादा हो गया, करीब करीब 186 गुना ज्यादा हो गया, और ये मास एम ई, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं दैट इट इज नथिंग बट 5.3 × 10⁻¹¹ डिवाइडेड बाई 186, एंड इफ यू डू दैट तो आपको पता चलेगा कि इनफैक्ट मास ज्यादा होने की वजह से ये जो रेडियस है वो और श्रिंक हो जाएगी। सो इट वुड बिकम, नाउ अगर आप ये कैलकुलेट करें तो द वैल्यू यू विल गेट वुड बी 2.85 × 10⁻³¹ मीटर्स। ठीक है, ये -11 मीटर से -13 मीटर, 100 गुना कम हो जाएगी रेडियस, देखें। ठीक है, अनदर थिंग इज दैट यू एनीवेज हैव टू कैलकुलेट द एनर्जी ऑल्सो, तो एनर्जी में क्योंकि मास का हमने कोई फॉर्मूला रखा नहीं था, रिमेंबर, देखिए इतनी देर से एनर्जी की इक्वेशन लिख रहे हैं, यहाँ कोई मास होता नहीं है, तो अगर इस तरीके का सिस्टम है जहाँ म्यूऑन है और प्रोटॉन है, तो योर एनर्जी और द रिड्यूस एनर्जी विल बी नथिंग बट ई डैश टाइम एम डैश अपॉन एम ई, आई डोंट नो व्हाट हैड हैपेंड टू दिस, ई डैश टाइम एम डैश अपॉन एम ई, यू नो दैट एम डैश अपॉन एम ई इज नथिंग बट
ई1 इनटू ई डैश इक्वल्स टू ई1 टाइम्स, यानी हमारा नॉर्मल जो वैल्यू होती है 186 एम ई अपॉन एम ई कैंसिल हो जाएगा, तो यू विल गेट योर आंसर. सो 186 टाइम्स माइनस 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स अगर आप करेंगे तो यू विल गेट योर आंसर टू बी माइनस 2.53 इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स, सॉरी 2.53 इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स इनटू 10 टू द पावर 3 आएगा, तो ये हो जाएगा आपका माइनस 2.53 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स. तो ये था माइनस 13.6 ईवन की वैल्यू, केवल ईवन की वैल्यू माइनस 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स थी. आपने म्यूऑन से रिप्लेस कर दिया इलेक्ट्रॉन को, तो इट हैज बिकम 2.53 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स. सो सच अ ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी यू विल हैव टू पुट इन ऑर्डर टू रिमूव अ म्यूऑन आउट ऑफ सच एन एटम. ठीक है, तो ये कुछ एग्जांपल्स हैं व्हिच गवर्न्स अबाउट हाउ द न्यूक्लियस मास अफेक्ट्स द स्पेक्ट्रम. स्पेक्ट्रम मतलब एनर्जी. दैट्स इट फॉर दिस मॉड्यूल. In the next module, we will consider the Frank-Hertz experiment. Stay tuned. Thank you so much.